मोरंगवा लाओ रे। का कहो मिस्त्री? अरे ये कहाँ से गया अचानक से यार? सही तो कौन का कहे है? अरे मोरंग लाओ कयान। मोरंग अरे यार। अच्छा ठीक है राय दे भी मोरंगवा छोड़। हाँ। तब तक ईटा आओ चल ले आओ। तो चल में। हाँ। उठाओ उठाओ। चलो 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 लेके चलो। पकड़े। हाँ पकड़े। कहाँ गए हो? चालू करो। वह कहाँ घुसर के ले जाओ था यार? गाड़ी अपना लगबे। अरे घर में ले चले खवाए। अरे यार पहले बता देते थे। बौरा आएगा चलो सीधा लेके। कहाँ गए हो? चलो गाड़ी चलो घर में। ए कहाँ जाते यार? पैदल चले खाए। तू ही तो कहो घर में चले खाए। अरे समझ पाइबो नहीं उतरो। यार पकड़ो इटवा यार। चलो लेकर चलो सीधा ले चलो यही गिरा और रुक जाओ। अरे देखो। ला यार इटवा क्या कर रहे हो? अरे वह कहाँ चला गए हो यार? मतलब हमारा काम हुआ है। तेरे जो ले रहे। अरे भग कहाँ गए हो? तू का बांधा था यार? झूला झूले पतंग उड़ जाए, आगे झूला झूले पतंग उड़ जाए। अरे यही कहाँ झूला था यार? अरे यार कौन डार गिरा तो कहीं ला झूल ली। अरे यही पैसा की। अरे हमारा मदियम कहाँ पे गया? तो कहीं तो लिया ससुर हर जगह ही छलुआ छू दे मन कर रहा था। चलो ड्राई करो। चल कहाँ गए हो? भाग जाता बार देखो वैसे पटरा मंगाए रहे ना वही तक ना लाए। हाले चिल्लाओ ना पट रहा ले। अरे ये कहाँ गए यार? ओए कहाँ चढ़ा है यार? तम्बाकू खा लिया यार। परा चढ़े कर। कहाँ गए? अरे पीछे हम कहाँ से लस गए? निकल। चिल्ला में तम्बाकू खावे ना हम खावे निकल यार। वही कहाँ गए यार? तम्बाकू नहीं खा गए थे। अरे उतर भाई उतर काम करा कुछ। अब आई तो करेंगे अपना खड़ा आओ। अरे अपना भागा कर था हमें बोला था आज हम ये कमलिया देखो पहले। अरे हमें जोड़े खा यार। क्या कहूँ? पानी लेकर कहाँ गए? अरे फिर भाग गई। ये ससुर जैसा चिल्ला थे तो हमरे खसिया आवत है। ये अपने आँख के भड़का मिस्त्री समझे। अरे यार तो पानी मांगे ना मसाला भरा था। चिल्लाना यार मिस्त्री तू है। अरे यार तो पैसा दी था कितना दी था? बहुत होएगा बाप समान हम नहीं तो मार दे तू है लड़के। बहुत ही दी था पैसा। मार दे। अरे तो घर में एकदम से बहुरा। हमारे ना पड़। अरे वह कहाँ से तू एकदम से बहुरा मैं काम ना कर। अबे तू भेजिया जब भाई बवाल हुई। मैं तो दिया था। अरे अपने तो लेके कूद यार। अरे यार कहाँ ले गए हो? हम खासे तुमरे सदमा तो हुआ आएंगे। अरे तू ही तो लेके आया हो यार एकदम। निकलो। तू ही खासे हमें लेके आया हो। अरे चूतिया